से आप भूखे प्यासे यहाँ पे बैठे हैं? त्राडी मार थे कन भूखे पानी दा घोट के नहीं बाल रोंदे पंतरे कर चावल के वेले रात को अंदर से नंद पान बाल भी कैसे घर में कहनी झप कर सर दे करार दे काम पिला गया रोंदे तो क्या कहेंगे, कोई भी इमदाद के लिए यहाँ पे नहीं पहुँच रहा? नहीं निके बच्चे गिची डाल ले पहला के सिवा जहां कहनी लोड़ गया। तो ये जो छोटे छोटे बच्चे, आप तो गुजारा कर लेते हैं, छोटे छोटे बच्चे कैसे गुजारा कर रहे हैं? कैसे न गुजारा पे बदल याद आया है बदल के जाना कोई किसी भी किस्म का राशन आपको नहीं दिया गया?